नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल आरोग्य आयुर्वेद में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको छींक क्यों आती है इस पर जानकारी देने वाले हैं। देखिए, वैसे तो ये विषय कोई गंभीर या चर्चा का विषय नहीं है, लेकिन दोस्तों हमारा जो उद्देश्य है वो ये है कि आपको हर प्रकार की जानकारी बेहद सरल शब्दों में प्रदान करना। तो देखिए, ये भी एक ऐसा विषय है जिसकी हमें जानकारी होनी चाहिए कि आखिर हमें छींक क्यों आती है या कैसे आती है, ताकि कभी कोई हमसे पूछे तो हम उसे बता सकें। तो आज हम आपको छींक की परिभाषा, छींक क्यों आती है, इसके क्या कारण होते हैं, ये सब बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक अवश्य देखिए और बेहद आसान शब्दों में इस जानकारी को प्राप्त कीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम छींक की परिभाषा यानी कि डेफिनेशन जानते हैं। तो इसकी जो पहली परिभाषा है वो क्या होगा? एक अनैच्छिक विस्फोटक क्रिया है जिसमें फेफड़ों से हवा नाक और मुंह के माध्यम से तेजी से बाहर निकलती है, आपकी छींक कहलाती है। वहीं इसकी जो दूसरी परिभाषा है वो क्या है? छींक एक क्रिया है जिसमें फेफड़ों से हवा नाक और मुंह के रास्ते अत्यधिक तेजी से बाहर निकाली जाती है। यह एक अर्ध स्वायत्त क्रिया होती है। आइए तो अब हम ये जानते हैं कि छींक क्या होती है। तो देखिए, इसे जरा ध्यान से सुनना, क्योंकि बेहद सरल शब्दों में हम आपकी जानकारी प्रदान करने वाले हैं। तो देखिए, छींक एक प्रक्रिया यानी कि प्रोसेस होता है जिसमें आपकी नाक जो है अपनी सफाई करती है। जब भी धूल, धुआं या गंदगी जैसे बाहरी पदार्थ आपके नथनों में जाते हैं तो नाक में क्या होता है? इरिटेशन होता है और आपकी नाक जो है अपनी सफाई करने के लिए आपको छींक लाती है। अगर हम आपके साधारण शब्दों में समझे तो छींक क्या है? आपके शरीर को बैक्टीरिया से सुरक्षा कवच प्रदान करती है। जब भी कोई बाहरी पदार्थ या गंदगी आपकी नाक में जाते हैं और नाक की जो नाजुक परत है उनको जब ये अनुभव होता है तो वो क्या करती है? आपके मस्तिष्क को वो विद्युत संकेत भेजती है। और वो विद्युत संकेत क्या होता है? वो विद्युत संकेत ये होता है कि हमारी जो नाक है उसे सफाई की आवश्यकता है और उसी सफाई के प्रोसेस में हमें छींक आती है। आइए तो अब हम छींक के कारण जानते हैं। तो देखिए, छींक के कई कारण हो सकते हैं। पहला कारण है धूल के कारण, दूसरा कारण है धुएं के कारण, तीसरा कारण है पालतू पशु की रूसी, चौथा कारण है मसालेदार भोजन, पांचवा कारण है काली मिर्च, छठा कारण है फूलों का पराग, सातवां कारण है सामान्य सर्दी के वायरस। तो देखिए, ये 7 कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनसे कि हमको छींक आने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। आइए तो अब हम ये जानते हैं कि हमें छींक आती क्यों है। तो देखिए, हमें छींक आना हमारी नाक को रीसेट करने का एक प्राकृतिक तरीका होता है। समझ रहे हैं आप? हमारी नाक को रीसेट करने का एक प्राकृतिक तरीका होता है, इसलिए हमें छींक आती है। लेकिन छींकने का उन लोगों पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है जिन्हें साइनसाइटिस जैसी नाक की पुरानी समस्या होती है। तो कुल मिलाकर बात यह है कि छींक आना एक बेहद ही सामान्य प्रक्रिया है और हम सभी को छींक आती है और छींक आने में हमको कोई भी घबराने की आवश्यकता नहीं होती है। ये एक प्रक्रिया जिससे कि हमारी नाक अपनी सफाई करती है और हमारे शरीर को बैक्टीरिया से बचाती है। अब देखिए, कुछ लोगों को थोड़ी ज्यादा छींक आने की समस्याएं हो सकती हैं। वो उनके शरीर में कोई एलर्जी के कारण ऐसा होता है। तो आप इसमें ज्यादा घबराएं नहीं। आप जो है, अगर आपको कोई एलर्जी की समस्या आ रही है तो आप उसका चिकित्सीय समाधान
कर सकते हैं, जिससे कि आपको जो है आराम मिल जाएगा। आपको ज्यादा छींक आती है तो आप किसी डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं और कुछ समय में आपकी छींकों में आपको काफी आराम मिल जाएगा, क्योंकि छींक आना अक्सर ही बेहद सामान्य एक प्रक्रिया होती है। इसमें कोई भी गंभीरता वाली बात नहीं होती है, घबराने वाली बात कोई भी बात नहीं होती है। तो आज हमने आपको छींक क्यों आती है इस पर जानकारी प्रदान करी। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी ये आप हमें अवश्य बताएं। अगर आप किसी बीमारी, परेशानी या कोई सामान्य जानकारी चाहते हैं लेकिन आयुर्वेद से संबंधित, तो हमें अवश्य बताएं। हम उस पर वीडियो बनाकर आपको जानकारी उपलब्ध करवाएंगे। हमारा उद्देश्य ही बेहद सरल शब्दों में आपको जानकारी उपलब्ध करवाना है। अगर आप अभी तक हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं, चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल के साथ अवश्य जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए, ताकि आप बेहद आसान शब्दों में जानकारी प्राप्त कर सकें। क्योंकि हमारा उद्देश्य बेहद सरल शब्दों में आपको जानकारी उपलब्ध करवाना है। हम आगे भी ऐसे ही वीडियो बनाकर आपको जानकारी उपलब्ध करवाते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।